जय हिंद दोस्तों, डिफेंस वॉरियर में आपका स्वागत है। आज क्लर्क ट्रेड के लिए टाइपिंग टेस्ट में किन किन बातों को ध्यान में रखना है उसके संबंध में वीडियो लेकर आया हूँ। आप सभी कैंडिडेट को पता है कि आपका 3 मई से रिटन और प्लस टाइपिंग टेस्ट दोनों साथ में है। इस टाइपिंग टेस्ट में अभ्यर्थियों के मन में कई डाउट है जिनका आज सुझाव में लेकर आया हुआ हूँ। अभ्यर्थियों को टाइपिंग टेस्ट के अंदर किन किन बातों को ध्यान में रखना है और उनके मन में क्या क्या डाउट है। अभ्यर्थियों के मन में यह भी डाउट है कि टाइपिंग टेस्ट में बैक स्पेस ये काम करेगा या नहीं करेगा। तो मैं सभी अभ्यर्थियों से ये कहना चाहता हूँ कि आप ज्वाइन इंडियन आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट पर विज़िट करके वहाँ पर टाइपिंग टेस्ट के संबंध में एक प्रैक्टिस सेट दिया गया है, उसमें भी ये बैक स्पेस काम में कर रहा है। अगर वहाँ काम में कर रहा है तो आपके रिटन एग्ज़ाम के तुरंत बाद जो टाइपिंग टेस्ट होगा उसमें भी वो बैक स्पेस काम में करेगा। तो जितने भी विद्यार्थियों के मन में ये डाउट है कि टाइपिंग टेस्ट के अंदर बैक स्पेस काम करेगा या नहीं करेगा, तो मैं बता दूं कि यह बैक स्पेस बिल्कुल काम करेगा। लेकिन आपको इस बैक स्पेस का इतना अधिक प्रयोग नहीं करना है, क्योंकि इस बैक स्पेस से आपकी एक्यूरेसी भी डाउन जाएगी और आपके बैक स्पेस का कितनी बार यूज़ किया गया है वो भी काउंट होगा। साथ ही आपके जो वर्ड होंगे वो भी कम काउंट होंगे, क्योंकि आप जितना बैक स्पेस का यूज़ में लोगे आपके वर्ड तो राइट होते जाएंगे लेकिन आपकी एक्यूरेसी और आपके वर्ड काउंटिंग डाउन होती जाएगी। क्योंकि आपको सभी को पता है कि आपको 10 मिनट का समय आपको दिया जाएगा। आप 10 मिनट में आप जितनी बार बैक स्पेस का प्रयोग करोगे आपका टर्म तो काउंट होता जाएगा, लेकिन आपके जितने वर्ड होंगे वो वर्ड काउंटिंग कम होती जाएगी। इसीलिए अब आपको जितने भी अभ्यर्थी हैं तो आप रिटन के साथ टाइपिंग टेस्ट पर भी अधिक ध्यान दें और साथ ही सीई एग्ज़ाम पर भी ध्यान दें, क्योंकि आप सीई एग्ज़ाम में आप अच्छे नंबर लेके आ जाते हैं और आप टाइपिंग टेस्ट में फेल हो जाते हैं तो इस एग्ज़ाम का भी कोई मतलब नहीं है। और आप सीई आपका नॉर्मल नंबर से आप पास हो जाते हैं और आप टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई कर लेते हैं, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट के कोई भी मार्क नहीं दिए गए हैं आपको, या आपको ओनली फॉर क्वालिफाई करना है। अगर आप इसे क्वालिफाई कर लेंगे तो भी आप फाइनल मेरिट लिस्ट में आप नहीं जा सकते। इसीलिए आपको सीई और टाइपिंग टेस्ट दोनों पर पूरा जोर देना है, क्योंकि आपका फिज़िकल के अंदर आपके कोई भी नंबर काउंट नहीं होते हैं, वो भी आपका क्वालिफाई होगा। इसीलिए आपको सबसे ज़्यादा अधिक जो सीई यानी इसमें आपको लगभग कलर के जितने भी अभ्यर्थी हैं वो सीई में लगभग आपको 38 प्लस या 35 प्लस आप अगर आप कर लेते हैं अधिक, आपको अधिक बता दूं तो आपको 38 ही आपको करना पड़ेगा, क्योंकि आपके ना ही फिजिकल में आपके नंबर काउंट होंगे ना ही आपके एडोबिलिटी टेस्ट में किसी के भी ट्रेड के अंदर आप वो मार्क काउंट नहीं होंगे और फिजिकल में तो वैसे नहीं होंगे। और टाइपिंग टेस्ट भी आपके इस बार ऐड है जो ओनली फॉर क्वालिफाई है। इसलिए आपको जितना आपको स्कोर बढ़ाना है वो आपको केवल सीई में ही बढ़ाना पड़ेगा। धन्यवाद।